आज मोदी जी की इज्जत उतरते उतरते बची। दरअसल दोस्तों, आज मोदी जी एक बहुत जरूरी मीटिंग में जाने वाले रहते हैं, इसलिए वो तैयार भी पूरा हो गए मीटिंग के लिए। लेकिन तभी उनकी बेल्ट टूट कर गिर जाती है, जिस वजह से उनकी इज्जत उतरते उतरते बची। मोदी जी को उस बेल्ट बनाने वाली कंपनी के ऊपर बहुत ज्यादा गुस्सा आया और वो गुस्से में अपने नौकर को बुलाए और बोले, मुझे जल्द से जल्द एक बेहद मजबूत बेल्ट चाहिए जिससे लगाकर मैं अपनी मीटिंग में जा सकूं। मोदी जी का नौकर तुरंत इस कलाकार के पास आ गया और सारी बात समझा दी और बोला, अगर तुमने कोई इतना मजबूत बेल्ट बना दिया तो तुम्हें मुंह मांगी कीमत मिलेगी। ये बंदा तो बहुत ज्यादा खुश हो गया और अपना काम करने में लग गया और आखिरी में ऐसा कौन सा बेल्ट बना दिया कि अंबानी जी भी अपने लिए एक ऑर्डर कर दिया। पर उसे देखने से पहले आप लोग सेलिब्रिटी लोग को भर भर के लाइक सब्सक्राइब करते हो। आज अपनी प्यारी माँ के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर देना, और जिसे माँ की ममता ही नहीं पता तो कृपया इस वीडियो से दूर ही रहे। देख सकते हैं दोस्तों, इस बंदे ने कितना मजबूत बेल्ट मोदी जी के लिए बना दिया है।